इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएसएफ एचसीएम के टाइपिंग टेस्ट और मेडिकल के बारे में। जैसा कि मेरा मेडिकल हो चुका है, मेडिकल के बारे में जानकारी दूंगा। सभी जिनका रह चुका है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, आराम से जाएं आप। सबसे पहले मैं बताता हूँ पहले क्या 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 हुआ, स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा मैं क्या क्या प्रोसेस होता है शुरू में। सबसे पहले हम 7 बजे अपने सेंटर पर पहुँच गए थे। सेंटर पर पहुँचने के बाद हमारी एंट्री हुई। एंट्री के बाद हमें बैठाया गया, ले जाकर एक फॉर्म भरवाया गया, उसमें अपनी डिटेल भरनी थी। उसके बाद डिटेल भरने के बाद हमें अंदर बुलाया गया और हमारी बायोमेट्रिक हुई और फॉर्म जमा हो गया। उसके बाद बायोमेट्रिक में जहाँ हमारा फिजिकल हुआ था वही बताना था, वहाँ उसी हिसाब से बायोमेट्रिक हुई है। बायोमेट्रिक होने के बाद हमें बिठाया गया। उसके बाद हमें टाइपिंग के लिए रेडी किया गया। टाइपिंग के लिए हम पहुँच गए। पहुँचने के बाद हमें 10 मिनट कम से कम कीबोर्ड चेक करने के लिए मिले। कीबोर्ड चेक हमने अच्छे से किया अपना। 10 मिनट के बाद हमें पेपर दिया गया। पेपर देने के बाद भी 1 से 2 मिनट बाद टाइपिंग हमारी शुरू हुई। मैटर बहुत आसान था, इजी था मैटर, कोई दिक्कत नहीं। मेरे 461 वर्ड टाइप हुए, 46 की मेरी स्पीड बनी। और जिनकी स्पीड यहाँ 35 की भी आ रही है वो भी आराम से क्वालिफाई कर जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आराम से जाओ, रिलैक्स, बिल्कुल आराम से, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। जिसकी टाइपिंग आ रही है यहाँ 35 की भी, वो आराम से क्वालिफाई होगा। टाइपिंग होने के बाद हमें उसके 1 घंटे बाद 1 घंटे बाद हमें रिजल्ट बताया गया उसका, कौन फेल हुआ कौन पास हुआ। रिजल्ट बताने के बाद फिर मेडिकल के लिए रेडी किया गया। रेडी हो जाओ, मेडिकल के लिए भेज दिया गया। उसके बाद हमें वहाँ 1 घंटा बैठाया गया। उसके बाद हमारा हुआ, सबसे शुरू में हुआ हमारा एक्सरा हुआ, चेस्ट का एक्सरा। उसके बाद और हाँ, टाइपिंग के बारे में बता दो। टाइपिंग के लिए स्ट्रोक काउंट हो रहे हैं। स्ट्रोक जिसके 1750 प्लस है वो आराम से क्वालिफाई होगा। उसके बाद में हमें जब टाइपिंग होती है तो उसी पेज पर हमें वर्ड भी दिखाता है अपने नीचे, कितने वर्ड आपने टाइप किए। और आप सभी देख सकते हैं वैसे कितने वर्ड टाइप हुए, वर्ड भी दिखाएगा, स्ट्रोक भी दिखाएगा, विद स्पेस भी, बिना स्पेस की भी। तो टाइपिंग में कोई घबराने की बात नहीं है, आराम से क्वालिफाई हो जाएगी टाइपिंग। उसके बाद मेडिकल के बारे में बताने वाले हैं। मेडिकल में शुरू में हमारा एक्सरे हुआ, चेस्ट का एक्सरे होने के बाद उसके बाद हमारी यूरिन और ब्लड लिया गया। उसके बाद उनकी जांच हुई। जांच होने के बाद फिर हमें मेडिकल के लिए भेजा गया। मेडिकल में सबसे शुरू में हमारा मेडिकल 2 लड़कों का एक साथ हुआ। सबसे शुरू में हमसे एक फॉर्म भरवाया गया और हमारा वेट किया गया। वेट होने के बाद बीपी ने चेक किया हमारा। उसके बाद बीपी चेक होने के बाद उसके बाद हमें खड़ा किया गया, दोनों को नंबर 1 नंबर 2 दिया गया हमें। दोनों को कान चेक किए गए, दोनों के कान के पर्दे लेंस से देखे गए। उसके कान चेक होने के बाद उसके बाद आँख चेक की गई। आँख पेन पर उसको घुमा के देखी गई, इधर उधर करवा के देखी गई सब। आँख चेक होने के बाद उसके बाद हमारे कान, आँख हो गई। फिर नाक। अब नाक में क्या चेक कर रहा है मैं आपको बताने वाला हूँ। नाक के 2 लोब में से एक लोब को बंद कर सांस अंदर बाहर करवाया गया। फिर इस वाले को बंद कर फिर इससे कराया गया। उसके बाद नाक चेक होगी। नाक होने के बाद दांत चेक किए गए। दांत में किसी को कोई दिक्कत नहीं है, जिसके 3 4 5 भी निकले हुए जब भी कोई दिक्कत नहीं। दांत चेक होने के बाद हाथ चेक किए गए, हाथों का एंगल देखा गया, हाथ उंगली देखी गई, पैर देखे गए, पैरों की नोकनी, और जंप करवाया गया। जंप में किसी की कोई दिक्कत तो नहीं। उसके बाद शरीर पर कोई निशान तो नहीं है आपके, उसके पूरे शरीर पर देखा गया। उसके बाद नंबर आता है प्राइवेट पार्ट का। प्राइवेट पार्ट कैसे चेक किया गया वो हम बताने वाले हैं। प्राइवेट पार्ट में कोई मेन खास चेक नहीं किया, बस वो दिखा है कि पेशाब का रास्ता दिखा दो, पेशाब का अपना, वो ठीक है नहीं है। उसके बाद पाइल्स चेक हुआ पीछे से, और बस, और कुछ प्राइवेट पार्ट में और कुछ चेक नहीं किया। और जो हमारा मेडिकल पूरा हुआ और मेडिकल में हम फिट हो गए। फिर उसके 1 से 2 घंटे बाद हमें रिजल्ट बताया गया मेडिकल का, क्या आप फिट हो। अब मैं बताने वाला हूँ कितने एब्सेंट थे और कितने बच्चे, कितना रेशियो चल रहा है, इसके बारे में बताने वाला हूँ। हम अलग अलग ग्रुप बनाए जा रहे हैं, जिसमें हमारा 19 बच्चों का ग्रुप था। 19 में से
14 प्रेजेंट थे और 5 एब्सेंट थे। 14 में से हमने 7 ने टाइपिंग क्वालिफाई की, जिनमें 5 लड़की और 2 लड़के थे। हम टाइपिंग पास की हमने, ये रेशो चल रहा है आप देख सकते हैं। 19 में से 7 में है, जिसमें मेडिकल में 1 या 2 छट जाएंगे, 5 पास हो पाएंगे 19 में से। अब हमारे साथ में एक तो जिस दिन हमारा था वो, और उससे पिछले दिन का 2 का मेडिकल हुआ, वे 11 बच्चे थे। 11 में से 4 मेडिकल में अनफिट हुए, 7 फिट हुए। और हमारा अभी उस दिन 7 बच्चों में से 3 का मेडिकल हुआ था, 1 लड़की और 2 लड़कों का। हमारा 4 लड़की रह गई थी, उनका अगले दिन हुआ है। और हम उसके बाद मेडिकल फिट हो गए, हमें रिजल्ट बता दिया गया। उसके 1 घंटा बाद हमें भेज दिया गया कि आप जा सकते हो। हमारा जो हुआ है टाइपिंग मेडिकल सब एक ही दिन में हो गए, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेडिकल में भी कोई दिक्कत नहीं है, और टाइपिंग मैटर भी आसान है, आराम से जाए। थैंक यू। कोई पॉइंट छूट गया है वीडियो में तो आप कमेंट करें, उसके बारे में भी हम ज़रूर रिप्लाई करेंगे। और जो भी आपका क्वेश्चन हो ज़रूर पूछ सकते हैं आप। थैंक यू।